नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर रसूलुल्लाह राना माहिर अमराज़ नाक कान गला आपकी खिदमत में एक मुफीद इंफॉर्मेशन के साथ हाजिर है कि आजकल नाक की छींकें, स्नीजिंग, वाटरिंग ऑफ नोज, स्नीजिंग एंड वाटरिंग ऑफ नोज, नाक से पानी चलता रहता जी, अगे भी जाता टिप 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 गले से जरा बरसात छाते चौंधी है नहीं वो गले में उसको केरा कहते हैं। ये दोनों बीमारियों को इंग्लिश में को स्नीजिंग कहते हैं। जो केरा गिरता है उसको PND, P फॉर पाकिस्तान, N फॉर नसरुल्लाह हो गया, D फॉर डिजीज। और स्पोर्स नेजल डिस्चार्ज पीछे से गले में क्या गिरता है वो अच्छी चीज है। अब स्नीजिंग क्यों होती है? ये हवा में पोल्यूशन की वजह से मैक्सिमम। वैसे देखिए कई वजूहत हैं। एलर्जी रन्स इन द फैमिलीज, जिन फैमिलीज में ऑलरेडी मतलब एलर्जी चल रही होती है, एक फैक्टर वो भी होता है। विरासत में बीमारियां मिलती हैं, जैसे शुगर मिलती है, इसी तरह स्नीजिंग ये एलर्जी भी मिलती है, एलर्जी ऑफ नोज। अब रह गया आगे इसका क्या क्या कॉम्प्लिकेशन है। वो जब नाक में छींकें आएंगी, नाक बंद हो जाएगा, कान में चप्पे से चढ़ जाते हैं जी, गला खराब हो जाता है जी, बच्चा जो है वो छुट्टी करना पड़ता है, बड़ा आदमी जो है वो दफ्तर नहीं जा सकता, 20-20, 30-30 छींकें आई जा रही हैं। उसके लिए मैं ये कहूँगा कि सबसे पहले आपने इसकी देखनी है कि क्या वजूहत है, तो फैमिली हिस्ट्री देख लें। फिर जो उसके खाने पीने के हैं चीज़ें, जैसे किसी को सर्दी से ज़्यादा एलर्जिक टू कोल्ड होता है, किसी को परफ्यूम लगाने से स्नीजिंग शुरू हो जाती है। हर उस चीज़ से बचें जिससे आपको स्नीजिंग की तरफ जाना पड़े, यानी अवॉइड फ्रॉम द एलर्जेंस। एलर्जेंस आर सब्सटेंसेस व्हिच प्रोड्यूस एलर्जी इन द बॉडी। वो डस्ट भी हो सकती है। ये मेरा जैसे ये हॉस्पिटल है राना ENT सेंटर, ये जे रोड लाहौर कनेक्ट कॉलेज के सामने पाकिस्तान में। आज से 15-20 साल पहले जब मैंने बनाया था तो उस वक्त यहाँ पर कोई एक आध मोटरसाइकिल या कोई कार गुजरती थी। अब तो बम्पर टू बम्पर बढ़ के 4 सड़कें हो गई हैं, 2 उस तरफ है कनेक्ट कॉलेज की तरफ, 2 मेरे हॉस्पिटल की तरफ। इतनी उसमें से पोल्यूशन निकलती है। जब मैं आता हूँ शाम को देखता हूँ यार ये क्या हो गया। हमारे यहाँ पर इतना मतलब मोटरसाइकिल है, इतनी कारें हैं और बम्पर टू बम्पर जा रही हैं, उसमें से जब धुआं निकलता है लोग वहीं से छींकते छिकाते आ जाते, सीधे मेरे पास आ जाते, डॉक्टर छिका नहीं है। इसके लिए सबसे पहले तो यह है कि आप केयर करें, नाक को कवर करें। दूसरा ये है कि नाक को रात को पानी के साथ जरूर धो लें, साफ करें। सफाई सुथराई जो है बड़ी अच्छी चीज़ है। और फिर ये है कि उसकी असेसमेंट एंड एवेल्युएशन। ये हमारी कॉन्फ्रेंस थी जो मनीला में हुई, लव द नोज, उसमें उन्होंने कहा था कि एलर्जी टेस्ट होना चाहिए। वो एलर्जी टेस्ट के लिए मैं टेस्ट के लिए लोगों को एडवाइस करता हूँ कि सबसे पहले एलर्जी टेस्ट कराएं। जैसे हार्ट के लिए सबसे पहले कोलेस्ट्रॉल को चेक करवाते हैं या ECG होती है, वहाँ से एक बिगिनिंग पॉइंट होता है। फिर नाक का जब वो एलर्जी टेस्ट हो जाता है, फिर उसका साइनसेस का एक्सरे। आपको अमूमन एलर्जी के साथ नाक में पॉलिप्स बन जाते हैं। फेस्ट प्रोटोकॉल के साथ एक स्पेशल एक्सरे होता है, CT स्कैन, वो भी करवाया जा सकता है। नॉर्मली PNS में भी बड़ा कुछ नजर आता है। नॉर्मली में नाक देखें तो अंदर से अंगूर से लटक रहे होंगे, वो छींकें आना बड़ी बुरी चीज़ है। नाक के अंदर की झिल्ली जो है ना वो मतवरम होकर छोटे छोटे वो आंडियाँ सी या क्या लेंगे या पॉलिप्स है वो बन जाते हैं, छोटे छोटे अंगूर जो होते हैं। अब वो नाक में गलत चीज़ है, उनको निकालना चाहिए या निकलवा लेना चाहिए। और लेटेस्ट अब तरीका है फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी। उससे तकरीबन रेडिकेट से दोबारा होने का चांस कम होता है। लेकिन यहाँ जो है पॉलो का ऑपरेशन करवाते हैं, बाद में डॉक्टर तो कहता है लेकिन मरीज डॉक्टर को भूल जाता है। उसको दिखाते रहना चाहिए। He should go and visit the doctor। जैसे हार्ट का बाईपास हुआ है, स्टंट पड़ा है, जो प्लास्टिक, महीने 2 महीने में डॉक्टर के पास फिर डॉक्टर मरीज जाता है। ये एक रिलेशनशिप है जिसका मरीज को फायदा होता है। अब स्नीजिंग जो है ये अच्छी चीज़ नहीं है, इससे बड़ी पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं, छींकें आ रही हैं, एस्थमेटिक प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, सांस की दुश्वारी शुरू हो जाती है। सांस की दुश्वारी में भी 3 चीज़ें मेजर होती हैं, विरासत होती है, एस्थमेटिक पेशेंट्स में दे रन इन द फैमिली, एलर्जी का एलिमेंट, फिर इन्फेक्शन। ये सारी चीज़ों के लिए नाक को अलबत्ता बिल्कुल इसको कहते हैं रेस्पिरेटरी ट्रैक। इट स्टार्ट्स फ्रॉम द नोज गोज डाउन। अब रेस्पिरेटरी ट्रैक में जितने एलर्जेंस कम जाएं, ये फिर मैं ये कहूँगा हमारे यहाँ को रवाज आ जाए, साइकिलें आ जाए, मोटरसाइकिल की बजाय लोग चलें, उनको फिजिकल एक्सरसाइज भी हो। अब बाहर के यूरोपीय ममालिक में साइकिल पे लोग जाते हैं या वो ट्रेन पब्लिक ट्रांसपोर्ट में बैठते हैं। इतना ज़्यादा जो मोटरसाइकिल है, कारें, उससे धुएँ ने हमारे लिए मसाइल पैदा कर दिए हैं। और सबसे बड़ी बात है बाज़ नाक में गदूद बने होते हैं, वो इतना तंग करते हैं कि मरीज जो है ना वो लड़ता झगड़ता है, डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। वो मतलब कोई चीज़ कहीं भी अब नॉर्मल पड़ी है वो तंग करेगी।
तो इसलिए ये हमारी कॉन्फ्रेंस थी वाशिंगटन डीसी की, ये भी देख सकते हैं। यहाँ पर नोज 2000 एंड बियॉन्ड, ये जैकब कन्वेंशन सेंटर में न्यूयॉर्क में मैं गया हूँ, वहाँ पर दूसरी काम जो नाक के ऊपर थी, वहाँ पर बिलीव करें इसके लिए स्टेट ऑफ आर्ट लेक्चर था कि भाई ये नाक में अगर छींकें आती हैं इसको आसान ना समझें। ये एक अलार्म है, जैसे गाड़ी में से आवाज़ आ रही है तो भागे जाते हैं मैकेनिक के पास, वो मेरी गाड़ी से आवाज़ आ रही है, देखो की हो गया। तो इसको भी समझें कि ये खतरे की घंटी है, ये आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है और आने वाले वक्त में आपके लिए दुश्वारी होगी। तो ये लाहौर में जो मैंने सार की एंटी कॉन्फ्रेंस कराई है, जिसमें आप देख सकते हैं कि मैं वर्ल्ड प्रेसिडेंट के साथ बैठा हूँ, साथ बांग्लादेश के प्रेसिडेंट भी, और साथ के प्रेसिडेंट थे प्रोफेसर अलाउद्दीन, ढाका से आए थे 40 लोगों को लेके, कुचता गाँव कोई खुलना से। तो गवर्नर साहब खालिद मकबूल साहब थे, वो एज ए चीफ गेस्ट आए, तो उन्होंने सबको कहा जी आप मेरे मेहमान होंगे गवर्नर हाउस में। उन्होंने हमें डिनर दिया, हर बंदे को पर्सनली रिसीव किया, वेरी कटियस पर्सन। ये वहाँ की गवर्नर हाउस की आप फोटोग्राफ दे सकते हैं कि तमाम डेलीगेट्स जो सार्क ममालिक के, हम उनके साथ खड़े हैं। पाकिस्तान में एक ब्रेक थ्रू हुई है, 3rd सार्क ENT कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में पहला मेगा इवेंट था। इससे पहले सार्क कॉन्फ्रेंस ENT के ऊपर पाकिस्तान में कभी नहीं हुई थी। ये मुझे अल्लाह ताला ने हिम्मत दी कि मैंने इस खित्ते में ये रोशनी का एक दिया जलाया, जिससे फिर एक रेवोल्यूशन आया, लोगों में आपस में मिल बैठ के बात करने का मौका मिला कि अब दिल्ली में क्या हो रहा है, अब कोलंबो में क्या हो रहा है, काठमांडू में क्या हो रहा है। तो इन तमाम चीज़ों के साथ करके मैं आपको यही कहूँगा कि ये जो हमारी दिल्ली की जैसे कॉन्फ्रेंस थी 5th साल, जिस यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं इफ्तिताह भी कर रहा हूँ, मुझे उन्होंने मौका दिया क्योंकि मैंने 3rd साल कॉन्फ्रेंस बहुत अच्छे तरीके से कराई थी। दे गेव मी दी अपॉर्चुनिटी कि यू डू द कैंडल लाइटिंग सेरेमनी। मैं मोमबत्ती जला के मैंने इफ्तिताह किया 5वीं साल की ENT कॉन्फ्रेंस का। इंडिया के हेल्थ मिनिस्टर और तमाम ENT के प्रेसिडेंट, बांग्लादेश, श्रीलंका मेरे हुए, तो उन्होंने ये कहा कि हमने वी हैव टू फाइट अगेंस्ट द ENT डिजीज। थैंक यू।